एलके इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका फिर से आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास एक म्यूजिक सिस्टम है जो छोटा सा टावर जैसा है। इसमें देखिए दोस्तों, इसमें डिस्प्ले में भी लाइट नहीं आ रहा है। तो इसको हम सीरीज में लगाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सीरीज में लगाएं, इस तरह से आवाज़ कर रहा है, इस तरह से इसमें आवाज़ आ रहा है, लेकिन डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है। देख सकते हैं कि करकराट की तरह एक आवाज़ आ रहा है इसमें, देखिए, लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो देख सकते हैं इसमें यही समस्या है, इसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा है। कस्टमर यही बोला हमको कि डिस्प्ले में लाइट ना आ रहा है इसका। तो इस तरह से लगाते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है दोस्तों, तो वही प्रॉब्लम को देखेंगे। इसका प्रॉब्लम देखने के लिए सबसे पहले दोस्तों, जो ये रहता है दोस्तों, जहाँ पे कार्ड लगा रहता है दोस्तों, वहाँ भी चेक करेंगे। यहाँ पे जो 7805 लगा रहता है वहाँ पे भी चेक कर लेंगे कि प्रॉब्लम है तो है, कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसका जो 7805 है, पहले वहाँ पे चेक कर लेते हैं कि इसमें 5 वोल्ट इसमें बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो इसका जो साइड है जहाँ पे लगा रहता है बोर्ड, इसमें इधर पीछे के साइड एक नट बोल्ट रहता है, तो पता चलता है कि बोर्ड उधरे है। तो इसको हम ओपन करते हैं। तो ओपन करके देखते हैं, इसको नट को खोल लिए, उसके बाद स्पीकर को हटाते हैं। तो देखते हैं इसमें 7805 यहाँ लगा है, उस बोर्ड को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे लगा था ये 7805 में चेक करेंगे कि 5 वोल्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो देखिए, इस बोर्ड को हम ओपन कर लिए दोस्तों। तो इसमें हम चेक कर लेते हैं, वायर है उसमें हम पहले एसी वोल्ट चेक कर लेते हैं कि एसी वोल्ट इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो पहले ट्रांसफार्मर को ही चेक करना चाहिए कि ट्रांसफार्मर में तो ख़राबी नहीं है जो डिस्प्ले में लाइट नहीं जा रहा है। तो एसी पे सेट किए, उसके बाद चेक करते हैं ट्रांसफार्मर के वायर पे। तो देख सकते हैं यहाँ ट्रांसफार्मर पे देख सकते हैं ये एसी करंट 13 वोल्ट आ रहा है। तो इससे साफ पता चलता है कि ट्रांसफार्मर जो है बढ़िया है, ट्रांसफार्मर में कोई ख़राबी नहीं है। तो उसके बाद 5 वोल्ट को चेक करेंगे। तो देखते हैं 5 वोल्ट इसमें अब बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कि 78 ख़राब है। तो देखिए ग्राउंड में देख सकते हैं यहाँ बॉडी पे एक लगा दिए। उसके बाद चेक करते हैं, यहाँ पे वायर पे रखते हैं, यहाँ जो एक वायर यहाँ से लगा हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे 5 वोल्ट बन रहा है। तो यहाँ से 5 वोल्ट बन रहा है। तो इसको क्या करेंगे, इस बोर्ड को इस तरह से नीचे में रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे सब ठीक है। तो यहाँ आगे खोलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि कार्ड में 5 वोल्ट यहाँ पे पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है। कार्ड में चेक करेंगे कि कार्ड में 5 वोल्ट यहाँ पे पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है। तो उसके बाद वायर पे चेक करेंगे कि वायर में 5 वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे 5 वोल्ट आ रहा है। इससे साफ पता चल रहा है कि प्रॉब्लम जो है कार्ड में है। जैसे यहाँ इनपुट पे हम रखते हैं तो स्पीकर में हमिंग आना शुरू हो जाता है। इससे साफ पता चलता है कि एक कार्ड ख़राब है। तो हम न्यू कार्ड लगाते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। देखिए जिस तरह से हम सटाते हैं इनपुट में, हमिंग करना शुरू कर देता है। तो पता चल रहा है कि ये देखिए पता चला कि ये कार्ड में प्रॉब्लम है। तो कार्ड को हटाते हैं, एक न्यू कार्ड लेते हैं। देख सकते हैं ये न्यू कार्ड ले लिए, इसको हटाते हैं। उसके बाद इस कार्ड को सेट करते हैं। तो वायर को लगाते हैं। तो ये रहा 5 वोल्ट। तो इसको रहा, ये रहा ग्राउंड माइनस। तो देखिए जैसे हम लगाएं यहाँ पे डिस्प्ले आ चुका है। तो इसका जो ग्राउंड है, ग्राउंड लगाएंगे तभी इसमें साउंड आएगा। तो ग्राउंड को लगा लेते हैं, को हम लगा दिए, यहाँ पे लगा दिए। उसके बाद फिर से इसमें लाइट देते हैं।
Bluetooth mode. तो देख सकते हैं इसमें साउंड भी आ चुका है, तो ये सही हो चुका है। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे LK इलेक्ट्रॉनिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह का नॉलेजमेंट वीडियो लेके आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।